और गलादवाने की कोशिश करें तो अपने दोनों हाथों को हमलावर के हाथों के बीच से जोड़िए फिर जुड़े हुए हाथों को पूरी तेजी से दोनों तरफ खोलिए इससे हमलावर की पकड तुरंक चुट जाएगी इसके बाद दोनों हाथों की हथेली से उसके कानों पर पूरी ताकत के साथ प्रहार करें इससे हमलावर का सिर्ज जन्ना जाएगा फिर उसकी आखों में उंगलियों को गार दें और उसका संतुलन बिगडते ही अपने दोनों हाखों से उसके चहरे पर पकड़ बना कर हमलावर का वजन खुदपड से हटाते हुए उसे दूसरी योड़ धके ले फिर खुर्ती से उठे और हमलावर की गर्दन पर जटका दे जटके का दड़ उसे उठने रही देगा किड्नापिंग यानि अपरन की स्थिती में किसी को भी एक से ज़ादा व्यक्तियों का सामना करना पर सकता है पर सेल्फ डिटेंस की टेकनीक्स के जरिए हम अपना बचाप कर सकते हैं अगर कभी आप अभरन का शिकार हो जाएं तो सबसे पहले अपने बचाप में अभरन का दाओं पर हमला करें अमूमन वो एक से ज़ादा ही होंगे ऐसी में किसी एक के चहने या ठोड़ी पर अपने सिर से बार करें फिर हाथ आई किसी भी चीज़ को हथियार बना कर दूसरे की आँख पर वार करें अपने बचाप के लिए आप अपनी कुमनी का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके बाद तुरत अपनी कोहनी और कलाई के बीच के भाग से ड्राइवर की गर्दन पर पूरी ताकत से जोर डाले ताकि उसका सिर स्टेरिंग या हॉर्ण पर लग कर आहत हो जाए इस मौके का फायदा उठाए और जल्दी ही गाड़ी का दर्वाजा खोल कर वहां से भाग जाए सेल्फ डिफेंस में हमारे हाथ हमारा सबसे बड़ा हथियार है लेकिन अगर हमारे हाथ जकड भी लिये जाएं तो भी हम अपना बचाप कर सकते हैं अगर कोई अचानक आप पर हमला करे और जबर्दस्ती आपके उपर आकर आपके दोनों हाथों को जकड ले तो तुरंट अपने हाथों को बहातियो धीचे ताकि बदमाश का चहरा नीचे आपके सिर के पास आ जाए फिर अपने सिर से उसके चहरे या ठोड़ी पर प्रहार करे इससे आपके हाथों पर उसकी पकड कंजोर पढ़ जाएगी फिर अपने हाथ छुडा कर उसकी गर्दन मोर दे और जैसे ही बदमाश अपना संतुलन खो दे तो उसका वजन खुद पर से हटाते हुए उसे दूसरी ओर धकेले और साथ ही उसके दोनों पैरों के बीच में जगा बना कर उसके पेट और जांग के बीच के भाग यानि नाजुक अंग पर प्रहार करें हम लड़कियां जोती का वो स्वरूप है जो पूरी दुनिया को रोशन कर सकती है और जरूरत पढ़ने पर वो जोती आत्मरक्षा के लिए ज्वाला भी बन सकती है दिल्ली पूलिस की स्पूवाग टीम तमाम लड़कियों से बस इतना ही कहती है Be alert, be prepared and be confident कि इतना है झाल झाल